बिबट्याच्या हल्ल्यात पाच वर्षीय चिमुकला ठार संजय नगर तालुका केशोरी जिल्हा गोंदिया येथील अंश प्रकाश मंडळ वय पाच वर्ष या चिमुकला मुलगा दिनाक सप्टेंबर दोन हजार पंधराला ला पहाटे साडेपाच वाजता अंगणात लघुशंकेसाठी उठला आजी अर्चना जोडू मंडल हिच्या सोबत घरासमोरील अंगणात तो लघुशंकेकरिता गेला असता याच्या दरम्यान दबा धरून बसलेल्या बिबट्याने अंशवर हल्ला चढवला चिमुकल्या अंशाची मान पकडून बिबट्याने त्याला पंधरा मीटर फरफटत नेले ती जोराजोराने ओरडू लागली घारा शेजारील लोक धावून आले त्यांनी बिबट्याच्या दिशेने धाव घेताच बिबट्याने अंशला काही अंतरावरील शिवारात सोडून पळकाडला रक्तबंबाळ अवस्थेत अंशला गावकऱ्यांनी केशोरी प्राथमिक आरोग्य केंद्रात नेले असता डॉक्टरांनी त्याला मृत घोषित केले प्राथमिक आरोग्य केंद्रात आणत असताना वाटेतच अंशचा मृत्यू झाला असावा असे डॉक्टर पिंकू मंडल यांनी सांगितले या घटनेची माहिती वन विभागाला व पोलीस विभागाला प्राथमिक आरोग्य केंद्र व गावकऱ्यांच्या वतीने देण्यात आली अंशचे वडील प्रकाश मंडल हे रोजगारासाठी गुजरातला रवाना झाले होते तर त्याची आई माहेरी गेली होती पाच वर्षी अंशवर बिबट्याने हल्ला करून ठार केल्याची माहिती गावकऱ्यांना कळताच गुरुवारी सकाळी सात वाजेपासूनच संजयनगर येथील सर्व महिला पुरुषांनी एकत्र येऊन केशोरी नवेगाव मार्गावर बिबट्याला पकडण्याच्या मागणीसाठी रास्ता रोको आंदोलन केले दहा तास रस्ता अडवून ठेवण्यात आला समतपत जमावाने उपर वनरक्षक अधिकाऱ्यांच्या गाडीची केली तोडफोड करत चारचाकी वाहन मारुती डिझायर केली पलटी काही वेळासाठी तणावाचे वातावरण निर्माण झाले होते अखेर उपवनरक्षक यांच्या लेखी आश्वासनानंतर आंदोलन मागे घेण्यात आले नवेगाव मार्गावरील गावांमध्ये बिबट्याच्या वावरामुळे गावकरी व वा प्रवाशांमध्ये भिंतीचे वातावरण दोन दिवसाआधी इटादोह दोह धरण परिसरात एका मुलावर बिबट्याने हमला केला होता तो मुलगा सुदैवाने वाचला बिबट्या लहान मुलांना करत आहे लक्ष साकोलीचे आमदार नाना पाटोले यांची पीडित परिवाराचे सांत्वन करत भेट घेतली नरभक्षक बिबट्याला तात्काळ पकडण्यात यावे असे आदेश पीडित कुटुंबाला तात्काळ एक लाखाची मदत जाहीर करण्यात आली मैं अभी थोड़ी देर पहले आधे घंटे पहले माननीय मंत्री महोदय गणेश नाइक जी से बात किया हूँ इनके पीसीसीएफ जो है श्रीनिवास राव जी इनके साथ बात किया हूँ मैंने तो उन्होंने हमारी एक मांग पहले जो अभी खोकन जी ने बताई थी उसमें से पहली मांग जो है कि भाई पहले तो वो, वो जो बिपटा है या जो टाइगर है उसको आज के आज बंद पकड़ना चाहिए उसको पकड़ने का आदेश उन्होंने दिया सुन लो पहले पहले ने ने दो मिनट तो सुन लीजिए उसको पकड़ने का जो अधिकार है पकड़ने का काम वो कर रहे हैं दूसरा दूसरा वो परिवार है उसको 25 लाख रुपए देने का जो है मुआवजा वो देने की बात हो गई है तीसरा पहले सुन और और तीसरा जो है ये जो ये जो राउंड ऑफिसर या जिसने जो भी यहाँ पे जो दुर्लक्ष किया है उसकी आज से तुरंत बदली की जाए या उसको सस्पेंड करने के बारे में हमने ऑलरेडी बात की है और उसको डीएफओ साहब उसके बारे में यहां पे बताएंगे और ये परिवार को जो नौकरी देने की बात है परिवार को नौकरी देने के लिए मैं पूरी तरह से कोशिश करूंगा और उसको कम से कम परिवार के एक आदमी को हम नौकरी जरूर देंगे मिनट सुनिए एक एक मिनट शांत हो जाइए एक अगर कौन बोल रहा है किसी को नहीं समझ रहा है। एक मिनट आप शांत रुकी आपने जो भी आपका डिमांड था इनके पास दे दिया है इनके पास आपने दे दिया है अगर आपको कुछ और उसमें कहना है तो इनसे आप एक बार फिर से बात करके बता दीजिए आपका क्या है एक मिनट एक सेकेंड एक सेकेंड ठीक है मैं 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 डीएफओ बात कर रहा हूँ मैं डीएफओ बात कर रहा हूँ गोंदिया गोंदिया डिवीजन से तो आप एक बार सुन लीजिएगा आपकी जो भी डिमांड थी वो आपने डिमांड इनके तरफ से हमारे यहाँ तक पहुँचाई है जहाँ तक की पे कार्रवाई करनी है जो राउंड ऑफिसर आरएफओ आर एफ ओ आपको एक सेकेंड अरे सुनिए तो पहले पहले सुनिए फिर आपको जो बोलना है फिर बोलिए पहले मेरा कहना है वो सुन तो लीजिएगा तो जो भी अधिकारी तो इसमें जिन्होंने घर ये किया है उनपे ऊपर कार्रवाई होगा दूसर, दूसरी बात जो मुआवजा देना था वो मुआवजा आपको आठ दिन के अंदर मिल जाएगा मुआवजा जो आदमी को उनके घर के घर के सदस्य को जो नौकरी पे लगाने की थी जो सरकारी नौकरी है वो हमारे हाथ में नहीं है लेकिन जो रोजंदारी वाला लगा सकते हैं उसमें हम हाँ उनको जल्द से जल्द लगा देंगे ठीक है दूसरा जो का पकड़ने का है सुन लो एक मिनट जिसको जो बिबट को पकड़ने का है आज की घटना में जो भी बिबट है उसको आज ही पकड़ेंगे वो छोड़ के वो छोड़ के आपके इधर उधर के, के, के गांव में कोई भी बिबट आपको परेशानी कर रहा होगा जो गांव के आसपास आ रहा है जो कुत्तों को उठा रहा है जो मुर्गी को उठा रहा है वो भी आप बता दीजिएगा उसके भी हम इंतजाम कर देंगे ठीक है तो आपका जो मांगनी था वो मांगनी हम लोग यहीं पे कबूल करते ठीक है एम के डिजिटल न्यूज महाराष्ट्र मुख्य संपादक मिलिन करू अशात नवनवीन बारम्या बननेस आज सबस्क्राइब व लाइक करा एम के डिजिटल न्यूज महाराष्ट्र चैनल